Okay, so hello everyone. In this tutorial, we'll be actually going through the question Gardner and Tree that came in today's 748 Division 3 contest. I'll be explaining the question in a minute. So the basic prerequisite जो इस question में चाहिए, it's simply you need graph theory का थोड़ा knowledge, topological sort, it's a concept in graph theory वो, and then बस like it's simple topological sort, just एक simple variation के साथ. So let's just go through the question. So here they have defined what's a tree, a standard tree. It's about non-rooted trees, a leaf of a tree with at most one vertex. So agar leaf isme dekhna, so the leaves we have is 14, 11, 12, 5, 6, 9 and 10. Basically the end part of the whole tree, or you can say the one which has only one vertex. So the question is, you are given a certain number of operations, and ek operation mein what you can do is you are removing a particular leaf. Like in this tree, you will be removing 14, 11, 12, 5, 6, 9 and 10. So just cut out this part, the ends of the tree, and what you'll have is this. Like after removing 14, you'll have 13 left. After removing 11 and 12, which are the leaves, you'll be having 3 left. After removing 5 and 6, you'll be having what, 4 left. And similarly, after removing 10 and 9, you'll have 8 left. So these are some special cases, but you don't need to look at these. These are pretty like obvious cheeze ki ek node hai to aur ek operation hai to, but iska ek cheez ka corner case aayega that I'll explain in the code. Like for example, if you have only one node and a single operation, then you have to remove that node, therefore you will have zero remaining. Okay, so k operations, how many vertices remain? So बेसिकली थोड़ा पहले टोपोलॉजिकल सॉर्ट देखते हैं, वॉट इट मीन्स एंड वॉट इट एक्चुअली इज़. सो फॉर एग्जाम्पल कंसिडर दिस इज़ अ नोड जीरो, इट इज़ एक्चुअली कनेक्टेड टू वन. इट्स, मैं ये डायरेक्टेड बता रहा हूँ, सिमिलरली उसमें भी होगा जो अनडायरेक्टेड ग्राफ होता है. दिस इज़ डिपेंडेंट ऑन टू, देन यू कैन से दैट दिस इज़ डिपेंडेंट, ऐसा कुछ है. सो इसमें ग्राफ में एक टर्म यूज़ होता है, दैट्स कॉल्ड द इन डिग्री. मतलब इन डिग्री मीन्स हाउ मैनी, or like layman terms you can say that how many arrows are pointing towards it. So zero ka dekhe to uska in degree hai zero. One ka dekhe, arrows pointing toward it is equal to one, ek arrow uske taraf point kar raha hai. Two mein dekhe, so do arrows uske taraf point kar raha hai. So hum ye basically isko abhi isko kuch print karna hai. For example ise print karna hai, but agar tum initially kuch print kar rahe ho, so you have to make sure that that particular node is not dependent on anyone. For example, if you're like iska order kya hoga, 0 1 and then you'll be having 2. Aisa kyun? Kyunki jab humne 0 ko print, like 0 is actually not dependent on anyone. Wo hume kaise pata chala? By looking at its in degree. Uska in degree 0 hai, therefore it's not dependent on anyone. Like usme kisi ka arrow nahi hai. So 0 nikal diya, aur 0 jisko bhi command kar raha tha humne wo arrows nikal diye. Eraser would be better option. So aisa kuch ho gaya abhi. अभी फिर हम क्या प्रिंट कर सकते हैं? अभी हम वन प्रिंट कर सकते हैं. क्यों वन प्रिंट कर सकते हैं? क्योंकि अभी वन किसी पे डिपेंडेंट नहीं है. टू नहीं प्रिंट कर सकते क्योंकि अभी, मतलब फॉर एग्जांपल ज़ीरो, इसको एक्चुअल में कोड वाइज कैसे होता है, जैसे हमने एक क्यू होता है उसमें ज़ीरो डाल देंगे, इट्स कनेक्टेड टू वन एंड टू जैसा था. तो जब हमने देखा इन डिग्री ज़ीरो है, इसे निकाला और इससे जो भी कनेक्टेड था सबका इन डिग्री एक चीज़ से वन माइनस कर दिया. तो जैसे ज़ीरो को मैंने यहाँ से निकाला, क्योंकि वो किसी पर डिपेंडेंट नहीं था, मैंने यहाँ से माइनस वन कर दिया, माइनस वन कर दिया, इनके न्यू इन डिग्रीज हो गए ज़ीरो एंड वन. और इसे अगर विजुअली देखना है, सो ज़ीरो को एक्चुअल में निकाल दो. अभी अगर देखेंगे तो वन का इन डिग्री है ज़ीरो एंड टू का इन डिग्री है वन. फिर हमें देखना है अभी किसका इन डिग्री ज़ीरो है, मतलब वॉट एवर यू आर प्रिंटिंग एट दैट पर्टिकुलर टाइम उसका इन डिग्री शुड बी ज़ीरो. बेसिकली किसी पर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए. सो यहाँ पर वन था, ये वन प्रिंट कर दिया. फिर जैसे उसका इन डिग्री ज़ीरो था, वापस उसे निकाला, इसे निकाला, और ये जिससे भी कनेक्टेड था उसका इन डिग्री माइनस वन कर दिया. मतलब माइनस वन, अभी ये ज़ीरो बन गया. विजुअली देखना है तो इसे निकाल दिया और टू बचा है, देयरफॉर ज़ीरो वन टू प्रिंट हो गया. सो दिस इज़ दैट कॉमन टोपोलॉजिकल सॉर्ट. अभी इसे यूज़ करके क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा? सो क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में हमें ये जो टोपोलॉजिकल सॉर्ट हुआ है, अगर हम यहाँ ध्यान से देखेंगे तो वो जो हमने ज़ीरो, मतलब बेसिकली 14, 11, 12, 5, 6, 9, 10, एक मतलब इसका एक निकालना हमारा वन काउंट होगा. ये कोड में थोड़ा बेटर समझेगा, आई विल जस्ट गो थ्रू द कोड. सो पहले इनपुट ले लिया नोड्स और के, एज इज इक्वल्स टू नोड माइनस वन. आंसर नोड्स ले लिया, आंसर नोड्स बेसिकली ये है कि
कितने कित मतलब बेसिकली आंसर जो प्रिंट करना है वो हमारा ये है कि कितने नोड्स इन दी एंड बचे हैं। सो इनिशियली सभी बचे क्योंकि हमने अब तक कोई भी ऑपरेशन नहीं परफॉर्म किया। सो नाउ ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स है, ये जैसे मैंने बोला था प्रीरिक्विजिट्स ग्राफ है। सो ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स, दिस इज़ द इन डिग्री काउंट जो यहाँ पे हम इन डिग्री मेंटेन कर रहे थे। ये 0 का 1 है, 1 का 1 है, 2 का 2 है, हम यहाँ मेंटेन करेंगे। पेरेंट यहाँ इनिशियलाइज़ किया है, इनिशियली स्ट्रेटेजी कुछ और था बट यूज़ नहीं किया पेरेंट वाला अरे। सो जस्ट सिंपली टेक द इनपुट, अगर ये इनपुट में हमें क्या दिया है, दिस इज़ द नंबर ऑफ नोड्स, नंबर ऑफ ऑपरेशंस और ये वो है। मतलब अगर ट्री है तो अगर एन नोड्स है तो एजेस n-1 होता है। सो जस्ट एजेस यहाँ पे ये नोड्स -1 डिफाइन करके रखा है। सो जस्ट टेक द इनपुट, एडजेसेंसी मैट्रिक्स बेसिक्स, ग्राफ बनाना आना चाहिए। एंड जस्ट व्हेन यू आर पुशिंग ओवर इट, लाइक एक्स को वाई से कनेक्ट किया, वाई को एक्स से कनेक्ट किया, सो दोनों का इन डिग्री प्लस प्लस हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा एज उन्होंने दिया इट्स 1 2 2, इट्स 1 2 2, इस केस में मेरा इन डिग्री ऑफ 1 वुड बी 1, इन डिग्री ऑफ 2 वुड बी 1। फिर अगर यहाँ पर एक 3 कनेक्टेड होता, इन डिग्री ऑफ 2 वुड हैव बिन 2 एंड 3 वुड हैव बिन 1। ठीक है, ये बेसिक ग्राफ बन गया। ये जैसा मैंने बोला था कॉर्नर केस आएगा, अगर नोड्स 1 है, इफ़ यू हैव ओनली, मतलब डिपेंड्स ऑन व्हाट मेथड यू हैव यूज। जो इस मेथड में नोड्स 1 के लिए केस हैंडल नहीं हो रहा था, सो इफ़ एक नोड है तो सी आउट 0, मतलब ऑब्वियस है क्योंकि हमारे पास जो ऑपरेशंस है वो हमें पता है 1 से ज़्यादा ही होने वाले हैं। सो अगर तुम्हारे पास एक नोड है तो तुम उसे हमेशा निकाल सकते हो, देयरफॉर तुम्हारे पास कुछ रहेगा नहीं इन द एंड। सो इसका सी आउट 0। यहाँ से स्टार्ट होता है टोपोलॉजिकल सॉर्ट। सो ये क्यू है, ये अभी समझ आएगा क्यू क्यू यूज़ किया है, क्यू ईजी पड़ता है क्यू यूज़ करने से। देन गो थ्रू ऑल द नोड, यहाँ पे हमने जो इन डिग्री सबका कर दिया था, हमने जिसका इन डिग्री 2 है वो 2 कर दिया था, जिसका इन डिग्री 1 है 1। इन डिग्री बेसिक समझ गया होगा कि अगर 1 से 2 है, अगर ऐसा कुछ है 2, 3 से 2, 4 से भी 2, ऐसा कुछ है। इन डिग्री ऑफ 2 इस केस में 3 हो गया और बाकी सबका इन डिग्री 0 है क्योंकि वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं। हमेशा इन डिग्री काउंट करने के लिए ऐसे देख लेना कौन कौन एरोज उसके तरफ पॉइंट कर रहा है। और अगर ये अगर अनडायरेक्टेड है, मतलब ये ग्राफ इज़ अनडायरेक्टेड, सो दोनों केस में प्लस प्लस कर देना। अभी इसका भी इन डिग्री 1 है, इसका भी इन डिग्री 1 है, इसका भी इन डिग्री 1 है, इसका इन डिग्री 3 है। बेसिकली अगर अनडायरेक्टेड है सो यू कैन जस्ट सिंपली कॉल इट डिग्री ऑल्सो, फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, देन ओके, देन चेक करो किस किस का इन डिग्री 1 है। हमने जिसका इन डिग्री 1 है वही क्यों पुश किया। अगर यहाँ ग्राफ में ध्यान से देखेंगे, अगर अभी कोई पूछे कि 14 का डिग्री क्या है, ये जो 14 है, ये 11 है, ये जो 12 है, 5 6 9 10, इनका इन डिग्री क्या है, सो ध्यान से कंप्यूट करेंगे तो इनका इन डिग्री 1 है। 14 का 1 है, 11 का 1 है, 12 का 1 है, 5 का 1, 6 का 1, 9 का 1, 10 का 1 है, और यही हमारे लीव्स है, हमें इन्हीं से एक्चुअल में काम करना है। तो हमने उन्हें क्यू में डाल दिया। और ये -1 का लॉजिक थोड़ी देर में पता चलेगा, ये थोड़ा सा कुछ खास नहीं है, यही एक वेरिएशन है, ये एक -1 का एक वेरिएशन है और के का वेरिएशन है, दैट्स इट। ओके, सो क्यू डॉट फ्रंट पुश किया, देन क्यू डॉट पॉप। ठीक है, अभी इसमें अभी एक बेसिक एक छोटा सा ड्राई रन चलाते हैं, जैसे 1 देन 2, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है। ठीक है, नाउ अभी हमने जो हमारा क्यू है उसमें क्या क्या पुश हो के रखा होगा। क्यू में पुश होगा 4 एंड 5, क्यू में हमारे पास होगा 4 एंड 5। क्यू क्योंकि ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, इनका इनका डिग्री 1 है, तो हम क्या करेंगे, जैसा कोड में देखा एल एल यू क्यू डॉट फ्रंट, क्यू डॉट फ्रंट क्या है 4, उसे निकाल देने का है, 4 को निकाल देने का है, अपना क्यू क्या बचेगा ये करने के बाद 5 5। ठीक है, इसे भी यहाँ से ऐसे इमेजिनरी लाइक विजुअली करने के लिए इसे यहाँ से अज्यूम करते ही नहीं है। फिर 5 आ गया, फिर हमें एल एल यू, अभी ठीक है इन डिग्री काउंट बना देते बेटर रहेगा। जो फर्स्ट नोड है, जो सबसे रूट नोड है, उसका इन डिग्री 1 है, जो 2 है उसका इन डिग्री 1 है, जो 3 है उसका इन डिग्री 2 3 है क्योंकि इनिशियली ये 4 भी कनेक्टेड था, उसका इन डिग्री 3 है। देन 4 का इन डिग्री 1 है, ये मैंने गलत लिखा, 1 का डिग्री 2 है, 4 का 1 है एंड 5 का भी 1 है। ठीक है, तो इनिशियली मेरे अरे में क्या होगा, ओके थोड़ा ये गड़बड़ है, q would be initially 2 4 5, q would be initially क्योंकि 2 4 एंड 5, ये अपना इनिशियल q होगा। ठीक है, q ये क्यों होगा क्योंकि 2
टू का डिग्री वन है, मैं डिग्री बोलता हूँ, फोर का डिग्री वन है, फाइव का डिग्री वन है, ठीक है, इनका डिग्री वन है, इन सबको हमने क्यू में डाल दिया। अभी हमारे क्यू में टू फोर फाइव आ गया। क्यू डॉट पॉप टू को निकालने का है, ठीक है, टू को निकालने का, अभी ये वाला पार्ट, ठीक है, ये ठीक है, ये टू को हमें निकालने का है। तो बेसिकली डिग्री वन था, इस क्यू को पॉप किया मैंने, ये वाला पार्ट बाद में, ये सब जो भी हो रहा है ये धीरे धीरे समझेंगे। फिर उसके एडजेसेंट्स में जाना है, जो भी उससे कनेक्टेड है ना, ये जो चीज़ है ये हमेशा हमें दे देगी उससे क्या क्या चीज़ कनेक्टेड है, और जो भी उससे कनेक्टेड है उनका इन डिग्री एक माइनस करना है। तो ये सब करने के बाद अज्यूम, इसमें हमने मतलब लिटरली टू को निकाला, अभी वन का डिग्री हो गया वन, हमने टू निकाल दिया है ना, क्यू डॉट पॉप कर दिया, तो वन का डिग्री अभी हो गया वन, सॉरी वन का डिग्री टू था, वन का डिग्री अभी हो गया वन, ठीक है। अभी हमें चेक करना है क्या अभी तुमने जब टू निकाला, वो टू निकालने के वजह से कोई और नोड लीफ बन गया है क्या। आई रिपीट, तुमने जो क्यू निकाला, तुमने जैसे टू को पॉप किया, तुमने उससे यहाँ से जब इरेज किया, कोई और चीज़ लीफ बन गई है क्या। तो हाँ, एक चीज़ लीफ, एक चीज़ यहाँ पे लीफ बन गया है। सो यू जस्ट हैव टू पुश इट अगेन कि अभी उसके साथ कंप्यूटेशन कर। तो अभी हमारा क्यू क्या बन गया है, अभी हमारा क्यू बन गया है फोर फाइव एंड वन, फोर फाइव एंड वन। फिर अगेन द सेम थिंग विल हैपन विथ फोर, फोर को लिटरली निकालना है, मतलब फोर मतलब अभी क्या होगा, फोर जो फोर है वो अपने अरे में आएगा, फोर यहाँ से पॉप मतलब निकाला, इसके वजह से किस पे अफेक्ट पड़ेगा, इसका जो एडजेसेंट है थ्री, थ्री का डिग्री एक कम हो जाएगा, देयरफॉर थ्री का इन डिग्री हो गया टू। इसे हमें क्यू में ऐड करना है क्या, नहीं, ये अब तक लीफ नहीं बना है, इसे ऐड नहीं करना है। फिर हमारे मतलब मैं ये स्टेप वाइज लिखता हूँ, ऐसे ऐसे गए, फिर हमारा नेक्स्ट जो क्यू बनेगा दैट वुड बी, फोर को निकालने से कोई और चीज़ लीफ बनी नहीं है, सो फाइव एंड वन अगेन। ये सिमिलरली सेम थिंग विल हैपन विद फाइव, अगर हम जैसे ही फाइव को निकालेंगे थ्री का डिग्री वन हो जाएगा, देन वन और थ्री बचेंगे। तो बेसिकली ये था जो स्टैंडर्ड टोपोलॉजिकल सॉर्ट है से हो जाएगा, बट ये करते टाइम हमने कहीं भी के का ध्यान नहीं दिया, जो के है कहीं भी इसका ध्यान नहीं दिया, और ये भी, और ठीक अभी इस चीज़ पे आते हैं, व्हाट इज़ दिस माइनस वन, माइनस वन डालने का क्या ज़रूरत था, के माइनस माइनस ये। सो क्वेश्चन में जो है दैट्स एक्चुअली गिवन कि एक पूरा स्वीप हुआ है इसका, हम क्या कर रहे हैं, हम टुकड़ा टुकड़ा करके निकाल रहे थे, जो अपना यहाँ था हम पहले टू निकाल रहे थे, देन फोर निकाले, कैसे पता करें कि ये एक मतलब एक लेवल के, अगर किसी ने लेवल ऑर्डर रिवर्सल पढ़ा है, सो बेसिकली दैट मीन्स लेवल ऑर्डर नहीं है ये, बेसिकली इन द एंड कौन एक साथ लीव्स है, जैसे 14, 11, 12, 5, 6, 9, 10, ये एक कैटेगरी ऑफ लीव्स है, इन्हें मैं एक कैटेगरी का बोल रहा हूँ क्योंकि ये लोग एक साथ आए हैं। 14 को निकालते ही भले ही 13 भी एक लीफ बन जाएगा, बट वो 14, 11, 12, 5, 6, 9, 10 सब निकल जाएंगे, मतलब कौन कौन लीव्स एक साथ निकल रहे हैं, दैट वुड रिड्यूस द के, सारे सेट ऑफ लीव्स जो करेंटली लीफ है सबको निकालने से हमारा एक के कम होगा। सो उसका ध्यान कैसे रखें, अभी इसी में थोड़ा वो रन करते, इसके लिए अपना क्यू डिज़ाइन करते, इसके लिए अपना जो क्यू होगा इसे थोड़ा छोटा कर देते, ग्राफ को ज़्यादा ही बड़ा ग्राफ दे दिया, एंड हम नाइन और टेन कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है, अज्यूम टू और सेवन के बीच कुछ नहीं है, ताकि थोड़ा ईजी हो जाए डालना। तो अपना तो अपने ग्राफ में क्या होगा, 14, 11, 10, 5, 6, वो डालते, 14, 11, 10, 5, 6। और एक वो मेथड होता है यूजुअली, एक था ग्राफ का एक कॉन्सेप्ट था, मोस्टली लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल, जहाँ यू हैव टू प्रिंट एवरी लेवल, उसमें नल डालते हैं, बट यहाँ पे हमने एक ऐसा नंबर डाल दिया जो कभी आने का पॉसिबल नहीं, दैट इज़ माइनस वन। इससे एडवांटेज क्या होगा, सो भले हम 14 मतलब अभी इस, अब थोड़ा इस क्यू का ट्रांजिशन देखते क्या होगा, 14 को निकाला, 14 जैसी पॉप होगा, 14 जैसी पॉप होगा, 14 को निकालते ही कौन कौन अंदर आएगा, 13, क्योंकि 13 अभी लीफ बन गया, सो अपना अरे क्या बन जाएगा, 11, देन 10, देन 5, देन 6, देन माइनस वन। माइनस वन बेसिकली बैच एंड बताता है, मतलब 14, 11, 10, 5, 6 कंप्लीट्स वन बैच। यहाँ क्या लिखा है, जो क्वेश्चन है दैट इज, इन वन मूव ही रिमूव्स ऑल लीव्स ऑफ अ ट्री, सो वेन यू रिमूव 14, 11, 10, 5, 6, दैट मीन्स एक ऑपरेशन हुआ है,
फोर्टीन इलेवन टेन फाइव सिक्स एक साथ निकालने पड़ेंगे तुम्हें, तभी यू विल मीक, तभी तुम बोल सकते हो कि आई हैव कम्प्लीटेड नाउ वन ऑपरेशन। इलेवन टेन फाइव सिक्स निकाला, फिर थर्टीन डाला, फिर थर्टीन डाला, देन ऐसे ही करते करते तुम थर्टीन डालोगे, फिर तुम इलेवन को निकालोगे, ट्वेल्व को निकालोगे, थ्री डालोगे, ठीक है थोड़ा करते वो, जैसे ये निकाला मैंने, फिर अभी यहाँ अन वापस, अभी इलेवन को निकालने के से कुछ फ़ायदा नहीं है, सो इलेवन, और ठीक है मैंने टेन डाल दिया गलती से, दिस इज़ ट्वेल्व, ठीक है अभी इलेवन और ट्वेल्व को हम निकालेंगे तो हमारे अरे में क्या ऐड होगा, थ्री, सो इलेवन और ट्वेल्व को निकालते हैं मतलब पॉप करते हैं, तो अपने अरे में क्या ऐड होगा, फाइव सिक्स माइनस वन थर्टीन और थ्री ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये जो दूसरा है ना, ये हमारा नेक्स्ट बैच रेडी हो रहा है, ये हमारा नेक्स्ट बैच है, जो नेक्स्ट ऑपरेशन होगा ना उसके लिए हम रेडी कर रहे हैं, वो उसके बाद भी एक माइनस वन आएगा, वो कब आएगा हमें पता चलेगा। फिर वापस फाइव और सिक्स को निकालने पे फोर आएगा, इसे निकालते हैं, फाइव और सिक्स को निकालते हैं, तो अभी क्या बचा, माइनस वन थर्टीन थ्री, कौन आएगा अभी, फाइव और सिक्स को निकालने पे फोर, या फोर, अभी हमारे पास माइनस वन आ गया, जैसे ही माइनस वन आ गया हमें पता चल गया हमारा एक ऑपरेशन ख़त्म हुआ है, अभी अभी हमने सेम लेवल के लीव्स को निकाला है, सो अभी जाके हमने के माइनस माइनस किया, ये के क्या है बेसिकली, हमें कितने मूव्स दिए गए हैं, फिर जाके हमने के माइनस माइनस किया, लेकिन हमने अभी वापस माइनस वन डाला, क्यों, क्योंकि एक दूसरा बैच भी तो रेडी हुआ है ना, तो अभी इसके बाद बताऊँ क्या हो जाएगा, अपना के माइनस माइनस हो जाएगा, और नेक्स्ट जो क्यू बन जाएगा दैट वुड बी थर्टीन थ्री फोर, और अभी यहाँ एक माइनस वन आएगा, ये माइनस वन क्या था, अभी एक नेक्स्ट बैच रेडी हो गया है, दिस इज़ आर नेक्स्ट बैच, नेक्स्ट ऑपरेशन में हम थर्टीन थ्री फोर निकालेंगे। इसको थोड़ा ध्यान से देखो, पहले हम फोर्टीन इलेवन ट्वेल्व फाइव सिक्स नाइन टेन हटाएंगे, फिर हम थर्टीन थ्री फोर एट हटाएंगे, तो इन सब के बाद में सबको पार्टीशन करने के लिए वी आर एडिंग अ माइनस वन, ताकि जब भी एक माइनस वन एनकाउंटर हो हमें पता चल जाए कि अभी अभी एक ऑपरेशन ख़त्म हुआ है, अभी अभी एक सेट ऑफ लीव्स निकला है, तब हम के माइनस माइनस करेंगे, देन अगेन क्यू डॉट पुश माइनस वन, ताकि दूसरे के लिए। और जब भी हम पॉप करते मतलब हमारा एक नोड कम हो रहा है, इसलिए आंसर माइनस माइनस, आंसर इनिशियलाइज किससे हुआ था, नोड से, सो यहाँ पे आंसर माइनस माइनस वन, एंड देन द सिमिलर सेम प्रोसीजर। सो इतना ही था, सिंपल सा है, मतलब बस टोपोलॉजिकल सॉर्ट है, एंड देन इन द एंड यू हैव टू प्रिंट कि कितने नोट्स तुम्हारे रिमेनिंग है। सो या दैट्स इट, थैंक यू।